घरोई आंबुलांस रे नकली कफ सिराप चालाण बेले माड़ी बसिला बलांगीर पुलिस लक्षाधिक टंकार कफ सिराप जबत करिछि टाउन थाना पुलिस। घरोई आंबुलांस रे आगरु भी अभियुक्त माने चोरा चालाण करुथिबा पुलिस जानिबाकु पाइछि। एथिरे एक फार्मासी कंपनी रो मेडिसिन रिप्रेजेंटेटिव राकेश प्रधान भी धरा पड़िछि। दुई अभियुक्तों को गिरफ्त करिछि पुलिस। गिरफ अभियुक्त माने हेले सोनपुर जिला तरभा थाना मेंढा गाँव राकेश प्रधान एमआर भावे काम करुथिबा बेले बलांगीर सहर शास्त्रीनगर हरिहर मिश्र आंबुलांस ड्राइवर भावे मध्य काम करुथिला। अभियुक्त मानक ठारू 15 पेटी 1800 बोतल कफ सिराप जबत होईछि। गोटे आंबुलांस पश्चिमबंग नंबर थिबा दामी कार एवं स्कूटी सह विभिन्न सामग्री जबत करिछि टाउन थाना पुलिस। एमती गोटे गैंग एक्टिव होती बलांगीर जो माने कोडेन कफ सिरप रे दैट इज जो प्रोहिबिटेड सब्सटेंस अच्छी एनडीपीएस एक्ट रे से डीलिंग करुछंती बिक्री करुछंती एमती से खबर उपरे हमारा बलांगीर टाउन पुलिस टीम एनफोर्समेंट कले ये विशाल मेगा टाउन आउटपोस्ट सामना रे तांको हमें धरलु से गोटे एम्बुलेंस गाड़ी हमें जबत कलु एंड गोटे हुंडई वर्ना गाड़ी जबत कलु से दीटा गाड़ी भितर हमको टोटल 1800 बॉटल्स कोडेन सिरप मिलला तापाकर किसी लाइसेंस नहीं इट इज अनरेगुलेटेड एमती सेलिंग पाई नहीं जाऊला से दी जन को हमें अरेस्ट कलो एंड इन्वेस्टिगेशन चली टोटल आम पाखे 360 ग्राम्स कोडेन सब 1800 बॉटल्स मिसिकी 360 ग्राम्स कोडेन सीज है हमें एनडीपीएस 21B रे केस करू गोटे पर्सन मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव अच्छी एंड से कन्फेस भी करुची आगरू भी एमती मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव नाम हिसाब से एमती एनडीपीएस रे स्पेशली कोडेन रे बिजनेस इलीगल बिजनेस करुचंती से गाड़ी एक्चुअली ये माने यूज करथिले से गाड़ी रे भी हमें को एमती इलीगल सब्सटेंस मिलिला बट से गाड़ी रा ओनर अच्छी वेस्ट बेंगल तार भी डिटेल्स भी हमें बाहर करूछु से फर्दर इन्वेस्टिगेशन हमें फॉलो करूछु। दीपक पुरोहित बलांगीर रिपोर्टर आम सहित जोड़ी होती आलोचना करने। दीपक दुई जन को गिरफ्त कर पुलिस तदंत करुछि। कफ सिराप आंबुलांस रे चालाण होउथिला एते परिमाण रो नकली कफ सिराप केउठु आसिला केउठा को चालाण होउथिला एवं या भितर ये दुई जन अछंती ना पूरा रैकेट काम करुछि एने कोन सूचना मिलिछि? देखो शुभलक्ष्मी निश्चित भाव में दीर्घ दिन पर बलांगीर पुलिस को बड़ सफलता मिली जेहेतु पुलिस को चकमा देवाई जो कफ सिरप माफिया मैंने रही से एम्बुलेंस जोगे भुवनेश्वर बलांगीर को व्यापक परिमाण में कफ सिरप चालाण करुले जहाँकि 15 पेटी ऊर्ध कफ सिरप रही 1800 बोतल कफ सिरप रही तेज विभिन्न समय जमी पुलिस जानी न पार पुलिस को चकमा देवाई रोगी बुहा एम्बुलेंस जो घर एम्बुलेंस रही व्यवहार करुले जेहेतु ए जो कफ सिरप कारबार जड़े मेडिसिन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस गिरफ्त कर तेरे सहित जे एम्बुलेंस ड्राइवर रही हरिहर मिश्र तेज राकेश हरिहर मिश्र एवं कटक जोगे भुवनेश्वर एम्बुलेंस जोगे बलांगीर को कफ सिरप चालाण कर तेज अंपटे पश्चिम बंगर एक गाड़ी रही है जो कफ सिरप माफिया रही है पुलिस को चकमा दे फेरान मारी पुलिस एने एम्बुलेंस सहित गोटे दामी कार और स्कूटी जबत करी तेज सब बड़ कथा है टाउन थाना सामने पुलिस नाका करी कफ सिरप कारबार पर्दाफाश करी तेज जो राकेश प्रधान नामक जड़े युवक रही सोनपुर जिला मेंढा अंचल दीर्घ दिन धरिकी मेडिसिन रिप्रेजेंटेटिव भाव में काम करुले तेज जेहेतु से नामी दामी कंपनी जेहेतु काम करुले पुलिस केमी सन्देह न कर एम्बुलेंस जोगे इन कफ सिरप चालाण कर पुलिस काबू कर दुई जन अभियुक्त को गिरफ्त पर कोर्ट चालाण कर जेहेतु बलांगीर नुआ एसपी भाव अभिलाष जी जोग देवापर कफ सिरप कारबार को किपर भाव रोक से बड़ पदक्षेप नहीं विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ तेज निश्चित भाव में जहाँ एसपी सूचना रही आगामी दिन में जो कफ सिरप कारबार मास्टर माइंड जे रही वेस्ट बेंगल गाड़ी व्यवहार करुले तेज यही कारबार चेर को पर्यंत लमिची से मत पुलिस पहुंचो जो मुख्यधर मन रही मत गिरफ्त कर एसपी जहाँ सूचना देते तेज दीर्घ दिन पर जेहेतु कफ सिरप कारबार पुलिस छात पड़ी तेज जेहेतु बलांगीर में व्यापक मात्रा कफ सिरप कारबार होआईन भाव में चालाण हो निश्चित भाव में कड़ाकड़ी कर बलांगीर एसपी सूचना देते। बहुत बहुत धन्यवाद दीपक आपण आलोचना पाई।